नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में ढोला मारू की प्रेम कहानी के बारे में जानकारी प्राप्त करें। राजस्थान की रेतीली धरती पर वीरों की गाथाएं तो अनगिनत हैं, लेकिन प्रेम की कहानियां भी यहाँ की मिट्टी में गहरे रचिप सी हैं। इनमें से एक है ढोला मारू की प्रेम कहानी, जो सदियों से लोक गीतों, दोहों और कठपुतली नाचों में जीवित है। यह कहानी प्रेम, विरह, साहस और संघर्ष की ऐसी मिसाल है कि आज भी राजस्थानी महिलाएं शादियों में ढोला मारू के गीत गाती हैं। पति को प्यार से ढोला कहकर पुकारना यहाँ की परंपरा है। यह गाथा 11वीं शताब्दी की है, जब राजकुमार ढोला और राजकुमारी मारू का प्रेम रेगिस्तान की तपती रेत पर फूल की तरह खिलता। कहानी की शुरुआत होती है दो राज्यों से। एक है नरवर, आज का मध्य प्रदेश का हिस्सा, जहां राजा नल का शासन है, और दूसरा है पुंगल, बीकानेर के पास का क्षेत्र, जहां राजा पिंगल राज करते हैं। राजा नल के पुत्र का नाम सालह कुमार है, जिसे लोग ढोला कहते हैं। राजा पिंगल की पुत्री है मारूवनी या मारू। यह बाल विवाह की कहानी है, जहां बचपन में ही दोनों का विवाह हो जाता है, लेकिन समय के साथ यादें धुंधली हो जाती हैं। नरवर का राज्य हरा भरा था, नदियां बहती थीं और जंगल घने थे। राजा नल एक वीर योद्धा थे, जिन्होंने कई युद्ध जीते थे। उनकी रानी दमयंती सुंदर और बुद्धिमान थीं। दोनों को एक पुत्र की प्राप्ति हुई, जिसका नाम रखा सालह कुमार। लेकिन लोक में उसे ढोला कहा जाने लगा, क्योंकि वह ढोल की थाप पर नाचता था और उसकी हंसी ढोल की तरह गूंजती थी। ढोला बचपन से ही चंचल था। वह घोड़ों पर सवार होकर जंगलों में घूमता, तीरंदाजी करता और संगीत सुनना पसंद करता। राजा नल को चिंता थी कि ढोला का भविष्य सुरक्षित हो, इसलिए उन्होंने उसके लिए एक अच्छा रिश्ता तलाशा। उधर पुंगल का राज्य रेगिस्तानी था। राजा पिंगल पंवार वंश के थे, और उनका राज्य ऊंटों, रेत के टीलों और किलों से भरा था। उनकी रानी सुंदर थी, और उन्हें एक पुत्री हुई, जिसका नाम मारू रखा गया। मारू बचपन से ही इतनी सुंदर थी कि लोग कहते, मारू का मुख चंद्रमा सा चमकता है, और उसकी आंखें हिरनी सी काली। मारू को संगीत, नृत्य और कढ़ाई पसंद थी। वह रेगिस्तान की बेटी थी, ऊंटों से दोस्ती करती और रेत पर चित्र बनाती। राजा पिंगल को भी अपनी बेटी के लिए एक अच्छा वर चाहिए था। एक दिन राजा नल और राजा पिंगल की मुलाकात हुई। दोनों राजा पुराने मित्र थे। उन्होंने फैसला किया कि ढोला और मारू का विवाह कर दिया जाए। उस समय बाल विवाह की प्रथा थी। ढोला तब मात्र 3 साल का था और मारू 2 साल की। विवाह की रस्में हुईं। ढोलनगाड़े बजे, मंगल गीत गाए गए। मारू की मांग में सिंदूर भरा गया, और ढोला ने उसे माला पहनाई। लेकिन बच्चे थे, सो खेल खेल में विवाह हो गया। गौना नहीं हुआ, क्योंकि दोनों छोटे थे। ढोला नरवर लौट आया और मारू पुंगल में रह गई। समय बीता। ढोला बड़ा हुआ। वह एक सुंदर युवक बन गया, लंबा कद, मजबूत शरीर और आंखों में चमक। लेकिन बचपन का विवाह वह भूल गया। राजा नल ने सोचा कि ढोला को अब एक पत्नी चाहिए, जो राज्य संभाल सके। उन्होंने मालवा की राजकुमारी मालवणी से ढोला का विवाह तय किया। मालवणी सुंदर थी, लेकिन चालाक और ईर्ष्यालु। उसका मुख सूर्य सा उजला था, और शरीर सोने सा चमकता। विवाह हुआ धूमधाम से। ढोला खुश था, मालवणी से प्रेम करने लगा। लेकिन मालवणी को पता चल गया कि ढोला का पहले विवाह हो चुका है। वह मारू से जलती थी, क्योंकि मारू की सुंदरता की चर्चा चारों ओर थी। मालवणी ने ठान लिया कि वह कभी मारू को ढोला के पास नहीं आने देगी। उधर पुंगल में मारू बड़ी हुई। वह अब एक युवती थी, लंबे बाल कमर तक लहराते, आंखें काजल से सजीं, और चाल हिरनी सी। वह अपने बचपन के विवाह को याद करती। पिता राजा पिंगल उसे बताते कि ढोला उसका पति है। मारू सपनों में ढोला को देखती। एक रात उसे सपना आया, ढोला घोड़े पर सवार होकर आ रहा है, लेकिन बीच में रेगिस्तान आ जाता है। मारू उदास हो गई। वह विरह में गीत गाती, ढोला रे, क्यों भूल गए बचपन की बातें? मारू इंतजार करे, रेत पर लिखे तेरे नाम। राजा पिंगल चिंतित हुए। उन्होंने कई संदेशवाहक भेजे नरवर, कि ढोला को याद दिलाओ और मारू का गौना कराओ।
लेकिन मालवणी चालाक थी। वह संदेशवाहकों को रास्ते में रोकती या उन्हें मार डालती। कोई संदेश ढोला तक नहीं पहुंचता। राजा पिंगल समझ गए कि कुछ गड़बड़ है। उन्होंने एक चतुर योजना बनाई। उन्होंने एक ढोली, लोक गायक, को बुलाया जो मल्हार राग में गाना गाता था। ढोली को कहा, तुम नरवर जाओ और ढोला के सामने ऐसा गीत गाओ कि वह मारू को याद करे। ढोली नरवर पहुंचा। वह राज दरबार में गया। बारिश का मौसम था, मल्हार राग का समय। ढोली ने गाना शुरू किया। ढोला नरवर का राजकुमार, पुंगल की मारू तेरी दुल्हन। बचपन में बंधी डोर, क्यों भूल गया तू उस प्रेम को। ढोला सुनकर स्तब्ध रह गया। वह नाग की तरह फन उठाकर झूमने लगा। गीत ने उसकी यादें ताजा कर दीं। वह रोने लगा, मारू, मेरी मारू। मालवणी घबरा गई, लेकिन ढोला अब रुकने वाला नहीं था। वह बोला, मैं मारू को लाने जा रहा हूं। मालवणी ने रोका, लेकिन ढोला ने कहा, तुम मेरी पत्नी हो, लेकिन मारू मेरी पहली पत्नी है। मैं उसे नहीं भूल सकता। ढोला ने तैयारी की। वह एक तेज ऊंट लिया जो रेगिस्तान में हवा की तरह दौड़ता था। नाम था उस ऊंट का कामधेनु, इतना तेज कि घोड़े भी पीछे रह जाते। ढोला सवार हुआ और पुंगल की ओर निकल पड़ा। रास्ता लंबा था, जंगल, नदियां और फिर रेगिस्तान। ढोला के मन में मारू की छवि थी। वह सोचता, मारू कैसी होगी? क्या वह मुझे याद करती होगी? रातें जागकर काटीं, दिन ऊंट पर। बीच में डाकू मिले, लेकिन ढोला वीर था, तलवार से उन्हें भगा दिया। पुंगल पहुंचकर ढोला राजमहल गया। राजा पिंगल ने स्वागत किया। मारू को खबर मिली, वह दौड़ी आई। दोनों की नजरें मिलीं। मारू की आंखों में आंसू थे। ढोला का दिल धड़क रहा था। मारू बोली, ढोला, इतने साल बाद आए। ढोला ने कहा, माफ करो मारू, मैं भूल गया था। लेकिन अब हम कभी अलग नहीं होंगे। दोनों ने घंटों बातें की। मारू ने अपने विरह के गीत सुनाए। ढोला ने अपनी यात्रा बताई। राजा पिंगल खुश हुए। उन्होंने विदाई की तैयारी की। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। वापसी का रास्ता खतरे से भरा था। उमर सुमरा नाम का एक खलनायक था जो पुंगल के पास का राजा था। वह मारू की सुंदरता पर मोहित था। उसे पता चला कि ढोला मारू को ले जा रहा है। उमर ने योजना बनाई, वह ढोला को मारकर मारू को हासिल करेगा। उमर ने अपने सैनिकों को तैयार किया। ढोला और मारू ऊंट पर सवार होकर निकले। रेगिस्तान में रेत के तूफान थे। प्यास लगती, लेकिन दोनों एक दूसरे का साथ थे। एक रात वे एक सराय में रुके। उमर सुमरा वहां पहुंचा। वह ढोला से बोला, आओ हम साथ यात्रा करें। लेकिन उमर की योजना थी ढोला को मारने की। एक सेवक ने चुपके से मारू को बता दिया। मारू समझ गई। उसने ऊंट को एड़ी मारी। ऊंट भागने लगा। ढोला दौड़ा। रुको, मारू बोली, धोखा है, जल्दी चढ़ो। ढोला उछलकर ऊंट पर चढ़ गया। ऊंट हवा की तरह दौड़ा। उमर सुमरा घोड़े पर पीछा किया, लेकिन ऊंट तेज था। रेगिस्तान में पीछा चला। रेत उड़ती, सूरज तपता। उमर के तीर चले, लेकिन ढोला ने ढाल से रोके। मारू ऊंट संभालती, ढोला लड़ता। एक जगह सांप ने काटा ढोला को, लेकिन मारू ने जड़ी बूटियां लगाईं। वे थक गए, लेकिन प्रेम ने हिम्मत दी। आखिर उमर हार गया। ढोला और मारू नरवर पहुंचे। नरवर पहुंचकर मालवणी ने विरोध किया। वह बोली, मारू कौन है? मैं तुम्हारी पत्नी हूं, ढोला ने समझाया। मारू मेरी पहली पत्नी है। हम तीनों साथ रहेंगे। लेकिन मालवणी जलती रही। उसने जहर की योजना बनाई, लेकिन मारू की बुद्धि से बच गए। समय के साथ मालवणी समझ गई और तीनों शांति से रहे। ढोला राजा बने, मारू रानी। उनका प्रेम अमर हो गया। लोक में गीत बने, ढोला मारू रा दुहा, रेत पर लिखी अमर कहानी, कभी न टूटे बंधन।